क्या आपके बच्चे को बार बार खांसी जुकाम हो जाता है? क्या आप अपने बच्चे के बार बार खांसी जुकाम होने से परेशान हैं? नमस्कार पेरेंट्स, आज हम बात करेंगे क्या आपके बच्चे को बार बार खांसी जुकाम हो जाता है? क्या आप अपने बच्चे के बार बार खांसी जुकाम होने से परेशान हैं? क्या आपके बच्चे को साल में 5 से 6 बार खांसी जुकाम होता है या हर महीने? कुछ पेरेंट्स ऐसे होते हैं जो बोलते हैं हमें हमारे बच्चे को हर दूसरे महीने पे या हर महीने 5 से 10 दिन के लिए खांसी जुकाम होता ही होता है। सो इसके क्या कारण है, इनको इससे कैसे बचा जा सकता है और इनका क्या प्रॉपर इलाज है? जो पहला कारण है जो हम आमतौर पे देखते हैं, जो हम प्रॉपरली बहुत बार जिसे हम अधिकतर डायग्नोज नहीं कर पाते हैं या कहें कि हम सही से डायग्नोज नहीं करते हैं, वो है एलर्जी। हमारे बच्चे बहुत सारे बच्चों में आजकल एलर्जी बहुत कॉमन है, ज्यादातर बच्चों में पाई जाती है क्योंकि बच्चों का जेनेटिक यानी कि उनका जो जीन्स हैं उनमें इस तरह का टेंडेंसी है कह सकते हैं या प्रीडिस्पोजिशन है, जिसके कारण वो प्रोन है। उनकी बॉडी जो है वो एक बहुत ज्यादा रिएक्ट करती है किसी चीज के लिए जिनकी जैसे हर इंसान की बॉडी रिएक्ट नहीं करती है। इसे हम कहते हैं हाइपर रिएक्टिविटी या एक जरूरत से ज्यादा रिएक्शन या जरूरत से ज्यादा किसी भी चीज के लिए रिएक्ट करना। पहला हमने देखा कि बच्चों में ज्यादातर खांसी जुकाम जो है वो हम एलर्जी के कारण पाया जाता है। दूसरे नंबर पे है वायरल इन्फेक्शंस। वायरल इन्फेक्शंस जो होते हैं वो आमतौर पे बच्चे स्कूल में जाते हैं, एक दूसरे बच्चे के साथ संपर्क में आते हैं या चीजें शेयर करते हैं, जैसे बॉटल है पानी की, टिफिन है, लंच बॉक्सेस हो गए या फिर ये पेंसिल बॉक्सेस हो गए, ये सब चीजें शेयर करते हैं। इससे एक दूसरे से इन्फेक्शन होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। वायरल इन्फेक्शन या किसी बच्चे को इन्फेक्शन है और वो किसी दूसरे बच्चे के सामने छींका, खांसा, तो ड्रॉपलेट इन्फेक्शन हो जाता है। इसलिए वायरल इन्फेक्शन दूसरे नंबर पे बहुत कॉमन कॉज है जो जिसके कारण बच्चा आमतौर पे खांसी या जुकाम से पीड़ित रहता है। और ये एक एलर्जी प्रोवोक करने का भी काफी कॉमन कॉज है। जैसे जिस बच्चे को वायरल इन्फेक्शन है उसमें एलर्जिक सिम्टम्स भी बहुत जल्दी प्रोमिनेंट हो जाते हैं। अब तीसरा कारण जो है वो है बैक्टीरियल इन्फेक्शंस, जहां हम देखते हैं कि बच्चे को नाक से बहुत गाढ़ा गाढ़ा आ रहा है, बहुत हरा पीला सा डिस्चार्ज आ रहा है, या उसकी खांसी में बलगम आ रहा है, इस तरह की कोई चीजें हैं, या उसको बहुत बहुत ज्यादा बुखार आ रहा है और बच्चे का एक जो देखने में बच्चा दिखता है वो बीमार दिखता है। बच्चे का ओवरऑल जो दिखना है बीमार है, डल हो गया है, लिथार्जिक हो गया है, तो उन केसेस में बैक्टीरियल इन्फेक्शन जो होता है वो कॉमन होता है और उसके लिए हमें एंटीबायोटिक की जरूरत होती है। तो सबसे पहले हम देखेंगे कि हम कैसे एक एक कारण लेते हैं कि हम कैसे इन चीजों से बच सकते हैं, कैसे हम इन चीजों को प्रिवेंट कर सकते हैं। तो सबसे पहला हमने देखा कि बच्चों में आजकल एलर्जी बहुत कॉमन है, तो कैसे हम इस एलर्जी से बच सकते हैं। तो यदि हम बहुत पर्टिकुलर हैं, हम बिल्कुल जानना ही चाहते हैं कि हमारा बच्चा किस चीज से एलर्जिक है, तो हम स्किन प्रिक टेस्ट होते हैं वो करवा सकते हैं, जिसमें एक बहुत छोटी मात्रा में एलर्जन जो है लिक्विड फॉर्म में आपके बच्चे के हाथ पे डाला जाएगा और एक बिल्कुल छोटा सा प्रिक किया जाता है। यदि आपका बच्चा एलर्जिक है तो वहां पर सूजन हो जाती है। इससे हम कैसे बच सकते हैं? यदि हम पता लगा लेते हैं कि हमारा बच्चा किस किस चीज से एलर्जिक है, तो उस चीज को प्रिवेंट करके हम उन एलर्जिक रिएक्शंस को कम कर सकते हैं। यदि ऐसा है कि हमारा बच्चा बहुत सारी चीजों के लिए एलर्जिक है, तो फिर हमें बहुत सारी चीजें हम बंद नहीं कर सकते हैं, तो हमें उनको जितना जहां तक हो सके प्रिवेंट करने की कोशिश करना चाहिए, बचना चाहिए। बाकी हम कुछ एंटी एलर्जिक मेडिकेशंस हैं, कुछ दवाइयां होती हैं जो इन एलर्जिक रिएक्शंस को कम कर देती हैं, सप्रेस कर देती हैं, हमें वो लेनी चाहिए। जैसे कि एलर्जी वाले जो खांसी है जिसको हम अस्थमा के नाम से भी जानते हैं, तो उस केस में हमें इनहेलर लेना चाहिए, क्योंकि इनहेलर में दवाई की मात्रा भी कम जाती है और वो सीधा फेफड़े में जाके असर करते हैं। दूसरे नंबर पे आते हैं वायरल इन्फेक्शंस। इनसे हम कैसे बच सकते हैं? पहली और जरूरी बात यह है कि आप हमेशा बच्चे को भी ये सिखाएं और खुद भी ये चीज फॉलो करें कि जब भी आप छींकते या खांसते हैं तो आपको अपने मुंह पे, अपनी नाक पर एक हैंकरचीफ या रुमाल रखना होता है ताकि वो इन्फेक्शन स्प्रेड नहीं हो। दूसरा, बार बार हाथ धोएं। बार बार हाथ धोने से जो इन्फेक्शन इन एनिमेट ऑब्जेक्ट्स हम कहते हैं, जो वस्तुएं हैं, वस्तुओं से जो ट्रांसफर होता है इन्फेक्शन, वो नहीं होगा। तीसरा, यदि किसी बच्चे को खांसी जुकाम बुखार है तो उसे स्कूल ना भेजें, उसे थोड़े दिन के लिए घर पर रखें ताकि वो दूसरे बच्चों के लिए इन्फेक्शन का सोर्स नहीं बने। तीसरे नंबर पे आते हैं बैक्टीरियल इन्फेक्शंस, जहां एंटीबायोटिक्स रिक्वायर्ड होती हैं, जहां हमें एंटीबायोटिक की जरूरत होती है इन्फेक्शन ठीक करने के लिए।
तो हम ये देखते हैं कि आमतौर पे एंटीबायोटिक हर इन्फेक्शन को, हर खांसी जुकाम में जरूरी नहीं होती हैं, नहीं दी जानी चाहिए, इससे शरीर को नुकसान पहुंचता है। सिर्फ और सिर्फ बैक्टीरियल इन्फेक्शन के कारण जो खांसी जुकाम है उसमें एंटीबायोटिक्स रिक्वायर्ड है, उसमें एंटीबायोटिक की जरूरत होती है, उसमें हमें एंटीबायोटिक देनी चाहिए। तो एंटीबायोटिक का पूरा कोर्स आपको लेना चाहिए, बीच में नहीं छोड़ना चाहिए, इससे बैक्टीरिया में रेजिस्टेंस बढ़ती है और हर इन्फेक्शन में एंटीबायोटिक को यूज नहीं करना चाहिए। अब आता है कि हमें किस डॉक्टर को दिखाना चाहिए यदि हमारा बच्चा बार बार खांसी जुकाम से पीड़ित है। तो आपको ऐसे केस में किसी भी बच्चों के श्वास संबंधी रोग जो देखते हैं, ऐसे किसी भी डॉक्टर को कंसल्ट करना चाहिए। थैंक यू।